भाई दिल्ली में कभी मैंने इतने पास से इतना तेंदुआ नहीं देखा जो मैं आज देख रहा हूँ। यहाँ टोटल 5 हैं, 2 मेल हैं और बाकी 3 फीमेल हैं। ये देखो मैं दिखाता हूँ आपको। ये इसका नाम शेरू, अभी उछल कूद रहा था लेकिन मैं आपको BTS में दे दूँगा। और इसका नाम है टीटू। ठीक है, ये सारे रेस्क्यूड जानवर हैं तो, लेकिन बहुत बढ़िया है। देखो वो सारी फीमेल्स का है।